السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين وقال الله سبحانه وتعالى في مقام آخر الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون وقال تعالى في مقام آخر ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا صدق الله مولانا العظيم وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا مولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا كثيرا بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ وعمن والہ کا بھی انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر فخر عظیم عنایت فرمایا بے قابے پایا کرم ہے اس رب العالمین کا کہ اس نے ہم گناہگاروں کی بخشش کے لیے ہم پر ایک مبارک اور متبرک مہینے کو لایا اب وہ مہینہ اپنے اختتامی مراحل کو طے کر رہا ہے زیادہ دن گزر چکے ہیں کم دن رہ گئے ہیں ہمیں اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک بات کا احساس دلایا ہے تم عام دنوں میں تین وقت کھاتے ہو تم آرام سے رہتے ہو اپنا پیٹ بھر کر رکھتے ہو ذرا تم یہ بھی دیکھو اللہ تعالیٰ نے جب تمہیں دولت دیا جب تمہیں سکون دیا جب تمہیں آرام کی دولت سے اللہ تعالیٰ نے مالا مال کیا تو تم کھاتے بھی رہے پیتے بھی رہے یہ ساری کچھ اللہ تعالیٰ کی عطائے ہیں اللہ کا دین ہے اللہ کا فضل اور اللہ کی نعمتیں ہیں تم کو یہ ساری چیزیں دینے والا اللہ ہے ذرا تم یہ بھی غور کرو کہ بغیر کھائے کے آدمی کیسے رہتا ہے پیٹ خالی جب رہتا ہے تو اس کے احساسات کیا ہوتے ہیں جب آدمی بھوکا رہتا ہے اس پر اللہ کی نعمتیں تنگ ہو جاتی ہے اللہ کا دیا رزق جب اس پر مختصر ہو جاتا ہے تو تم اس پر بھی دیکھو کہ اس کی زندگی کیسے گزرتی ہے ایک تو
इसका समरा हमें बतलाया गया कि तुम्हें तकवा हासिल हो। तुम्हें रोज़ा रखने की पाबंदी इसलिए है कि तुम तकवे के पाबंद हो जाओ, तुम्हें तकवा नसीब हो जाए। उसकी जज़ा अल्लाह ताला खुद दे रहा है या खुद बन गया है। अब रोज़ेदारों को इख्तितामी मराहिल पर आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पैगाम दे रहे हैं कि तुम साल भर कर खाने की जो लज्जत हासिल करते थे, साल भर बास के दिन वो भी थे जिन्हें ये नेमतें हासिल नहीं थी, रिज्क हासिल नहीं था, तुम इन दिनों में ये एहसास हासिल करो, तुम वो इस्तेहजार हासिल करो, तुम उस तकलीफ को भी अपने अंदर महसूस करो कि मेरे बास बंदे वो भी थे जो साल के 11 महीने उनके ऐसे गुजरते थे जिस तरह तुम्हारा एक महीना गुजर रहा है, जिस तरह तुम्हारा एक महीना गुजर रहा है वैसे उनके 11 महीने गुजरते थे, वो हासिल करो। फिर वो जो गरीब तबका था जिनको अल्लाह की नेमतें पूरी हासिल नहीं थी, तंग दस्ती में फ़क्र फाका में ज़िंदगी गुजार कर चले गए, उन पर भी ये महीना है, उन पर भी रोज़ा रखना है, उन पर भी भूख है, फिर उनके लिए क्या इनाम है, उनके लिए फिर क्या इनाम रखा गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ऐ लोगों, ऐ मेरे सहाबा, तुम में से वो लोग जिन पर अल्लाह तबारक व ताला ने दुनिया में तंग दस्ती रखी है, नेमतें फराख नहीं थी, हर चीज़ में कमी थी, याद रखो मैं उन्हें ज़मानत देता हूँ, मैं उनको खुशखबरी सुनाता हूँ, क़ियामत तक के लिए ऐसे आने वालों के लिए खुशखबरी है, अल्लाहुम्मा अहयिनी मिस्कीना व अमितनी मिस्कीना वहशुरनी फ़ी ज़ुमरतिल मसाकीन। मौला मैं ये तमन्ना करता हूँ, मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं तख्त पर बैठा रहूँ, मेरी ये ख्वाहिश हरगिज़ नहीं कि मैं शहनशाह बादशाह बनकर ऐश आराम की ज़िंदगी गुजारूँ। मौला मेरी ये तमन्ना है, मेरी ये मर्जी है, मैं ये चाहता ये हूँ कि मैं दुनिया में जब तक जिंदा रहूँ तेरे मुफलिस गरीब बंदों के साथ जिंदा रहूँ, जब मेरी मौत आए तो मौला मुझे इनके साथ मेरी मौत हो, जब क़ियामत का दिन बर्बा हो जाए तो मौला मैं ये तमन्ना करता हूँ, ये दुआ करता हूँ कि मेरा हशर इन्हीं गरीबों के साथ उठाया जाए जो इन्हें मदद करते हैं, मैं चाहता हूँ कि वो भी क़ियामत के दिन मेरे साथ उठाया जाए। वहशुरनी फ़ी ज़ुमरतिल मसाकीन यौमल क़ियामा, जामिउ तिर्मिज़ी में हदीस पाक है। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ को पसंद कर रहे हैं और हमें ये दर्स दे रहे हैं कि तुम इन चीज़ों की हिफाजत करो, इनकी पाबंदी करो, तुम्हारे रोज़े इस काबिल नहीं कि तुम अल्लाह के बारगाह में पेश करके कबूलियत हासिल करो, तुम्हारे रोज़ों में ये ताकत नहीं है, तुम्हारे रोज़ों में कितनी गलतियाँ हैं किसे पता, तुम्हारे रोज़ों में कितनी नाफरमानियाँ हैं किसे पता, बंदे ही हो आखिर नफ्स को भी रखते हो, नफ्स की भी कुछ ख्वाहिशात है, नफ्स के भी कुछ तकाजे रहते थे, मगर इन सारी चीज़ों को रखने के बाद तुम अपने रोज़ों को अपने मौला के बारगाह में कबूलियत के लिए पेश नहीं कर सकते, मगर फिर भी गुनाहगारों की इबादतें कबूल होनी चाहिए, फिर भी इंसान मगफिरत का ख्वाहिशमंद है, मोहताज है अपने बख्शिश का, मोहताज है अपने इबादतों के कबूलियत का। तो सरकार दो आलम इरशाद फरमाते हैं, ऐ लोगों, ऐ मेरे सहाबा, ये सहाबा को हुक्म हो रहा है, ये हुक्म सबसे पहले सहाबा इकराम को हो रहा है, सरकार फरमा रहे हैं, ऐ सहाबा तुम अपने इबादतों को इस महीने में अपने मौला की बारगाह में कबूलियत हासिल करवाना चाहते हो तो तुम्हारे लिए ये चीज़ है कि तुम अपने आमाल को कबूलियत अता करने के लिए अल्लाह के बारगाह में अल्लाह के गरीब बंदों और मोहताजों के पास हाजिर हो जाओ, उनकी ख्वाहिश, उनकी जिम्मेदारी, उनकी ज़रूरतों को पूरी करो और ये हासिल करो, तो फिर उम्मीद की जा सकती है कि तुम्हारी इबादतें कुछ काम आएगी। मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, हम एक महीना ये जो गुजार रहे हैं, हमारे पास आज एक महीना रमज़ान मुबारक आने के बाद भी वो हमारा माहौल नहीं है जो आज से 1400 साल पहले सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम का दूसरे दिनों में भी था। हम एक महीना अपने तकवे की हिफाजत नहीं कर सकते, हम एक महीने के लिए अपने ईमान की हिफाजत नहीं कर सकते, हम एक महीने के लिए हमारी भूख है, हमारे फाके हैं। अगर 1400 साल पहले की सीरत और तारीख को उठाकर देखें तो सरकार दो आलम खुद और अपने सहाबा के साथ
तीन तीन दिन गुजर गए, सही बुखारी शरीफ में है। ये बुखारी बुखारी पढ़ने वाले क्या ये हदीस, अल्लाह करे ये हदीस भी उनके सामने आए। 7 दिन गुजर गए, घर में चूल्हा नहीं जला। 3 दिन गुजर गए, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई शय नहीं है। 7 सहाबा-ए-किराम भी है, असहाबे सुफा के कोई 300 से 400 लोग मौजूद थे, उनका भी यही हाल था, वो भी 7 सरकारे दो आलम। आज जो हम बाहर देख रहे हैं, मैं ये रमजान की बात, सरकारे दो आलम के रमजान की बात नहीं कर रहा हूँ। दूसरे दिन जो रमजान नहीं था, वो मजबूर भी नहीं थे, आप साथ मजबूर भी नहीं थे, चटाई पर लेट गए हैं। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक फरिश्ता आता है, या रसूलल्लाह बुइस्तु बिमफातिहा खज़ाइनिल अर्ध वस्समा, या रसूलल्लाह ये आपके बारगाह में ये जमीन की कुंजियां हैं, ये आपके बारगाह में आसमान की चाबियां हैं, आप जहां से चाहे इस चाबी घुमाए और खजाने हासिल कर ले, आप इतने इख्तियार वाले हैं, आप जहां चाहे चाबी फिरा दे। अब आप दन रसूला अव मलिकन रसूला, आप कौन सी जिंदगी पसंद करते हैं, बादशाह बनकर जिंदगी गुजारना चाहते हो, या छोटे सादगी वाली जिंदगी गुजारना चाहते हो। अब आप दन रसूला सादगी वाली जिंदगी, अव मलिकन रसूला या बादशाह पर तख्त पर बैठ कर गुजारना चाहते हो, आपके लिए अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया है। सरकार ने फरमाया बल अबदन रसूला, नहीं मुझे बादशाह की जरूरत नहीं है, मैं तख्त पर रहना नहीं चाहता। क्यों, मेरी उम्मत कौन सी बादशाह तख्त पर रहेगी, अगर मैं ऐश और इशरत की जिंदगी गुजारूं, अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी उम्मत पर मेरी सुन्नत को वाजिब कर दिया है, अगर मैं तंगदस्ती को इख्तियार न करूं, मैं पेट भर कर 3 वक्त का खाना खाते रहूं, तो ऐ अल्लाह के फरिश्ते बता कि मेरी जो आखिर में आने वाली उम्मत है, जब उन्हें यह मैसर नहीं होगा तो उन्हें कहां से यह सुन्नत हासिल होगी। मैं चाहता हूं कि मेरी सुन्नत को सबसे पहले मेरी उम्मत के गरीब तबका हासिल करे। मेरी यह तमन्ना या ख्वाहिश है कि मेरी उम्मत के मिस्कीन लोगों को मेरी सुन्नत आसान हो जाए। मैं मालदारों को नहीं देख रहा हूं, कयामत के लिए आने वाले मेरी गरीब उम्मत की तरफ मेरी नजर है, मैं उनके लिए देख रहा हूं। और अपने आल के लिए दुआ फरमाया, اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا, اے اللہ میری آل کو بقدر کفایت رزق دے, انہیں ضرورت سے زیادہ بلکہ ضرورت سے بھی کم رزق عطا فرما اپنی آل کے لیے۔ آنے والے لوگ کیا کہیں گے, کہیں لوگ یہ تو نہ کہیں کہ اپنے اولاد کے لیے تو مزہ کر لیا, اپنے اولاد کے لیے تو رزق کے خزانوں کے دروازے کھول دیے, امت کا کچھ خیال نہیں کیا۔ سب سے پہلے سرکار دو عالم نے اپنے آل اطہار کے لیے یہ دعا کر رہے ہیں, اے اللہ میں یہ نہیں چاہتا کہ میری آل پیٹ بھر کر رہے, بعد میں میری غریب امت آنے والی ان کی سیرت کو پڑھ کر یہ شکوہ پیدا نہ کرے, یہ شکایت نہ کر بیٹھے کہ اپنے آل کے لیے تو رزق کے دہانے کھول کر رکھ دیے, نعمتوں کے دہانے کھول کر رکھ دیے, میں یہ نہیں چاہتا۔ ان کے لیے بھی فخر و فاقہ, میں بھی اسی حالت میں گزاروں, قیامت کے دن میں اسی حالت میں تجھ سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ آج ہم میں سے کس کی یہ تمنا نہیں کہ میں مالدار رہوں, ساری دنیا دیکھ لیں, کس کی یہ خواہش نہیں کہ میں مالدار رہوں۔ ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ میرے پاس ہر چیز کی سہولت ہو, میرے پاس ہر چیز کی آرائش ہو, میرے پاس کل کا بھی ہو, پرسوں کا بھی ہو, 10 سال کا بھی ہو, میری اولاد کے لیے بھی ہو, اولاد کی اولاد کے لیے بھی ہو۔ کیا دنیا ہم نے بنا کر رکھا, اپنی کل کی دنیا کو ہم نے بنایا, اپنے آنے والے ہفتے کی دنیا کو ہم نے بنایا, آنے والے مہینے کی سال کی اس دنیا کو ہم نے, معلوم ہی نہیں کہ موت کب آنے والی ہے۔ گویا کہ اسے سمجھ میں آتا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایحسب ان مالہ اخلدہ, کیا تم سمجھ رہے ہو کہ تم ہمیشہ رہو گے, تم یہ کیوں جمع کر کے رکھ رہے ہو, تمہارے اندر یہ خواہش کہاں سے آ گئی؟ سرکار دو عالم سجدہ فرمایا انکم علی بینۃ من ربکم ما لم تظہر فیکم سکرتان سکرۃ الجہل و سکرۃ حب العیش اذ انتم تجاہلون فی سبیل اللہ وتأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر فاذا ظہر فیکم حب الدنیا فلا تجاہلون فی سبیل اللہ ولا تأمرون بالمعروف ولا تنہون عن المنکر والقائلون یومئذ بالکتاب والسنہ السابقین الاولین من المہاجرین والانصار۔ اے لوگو یاد رکھو, تم جب تک تمہارے پاس دو چیزیں ظاہر نہ ہو جائے, تم سمجھو کہ تم حق پر ہو,
तुम हिदायत पर हो, दो चीजों का ज़ुहूर तुम पर तुम्हारे दरमियान होगा तो तुम फैसला कर लोगे तुम हक पर नहीं हो। वो क्या है? फैज़ा ज़हर फीकुम हुब्बुद दुनिया, तुम्हारे पास दुनिया की मोहब्बत और जहालत। आज हमें मालूम भी नहीं कि हमारा रब कैसा है, हमारा रब हमारे साथ है या नहीं है मालूम नहीं। इसका तारुफ हमें कौन दे? एक झूठ बोलने वाला डरता क्यों नहीं? हराम तोलने वाला, हराम कमाने वाला, सूद की तिजारत करने वाला, वुड्डी पर देने वाला, कभी यह ख्याल क्यों नहीं आता? इसलिए ख्याल नहीं आता कि उसको यह यकीन नहीं है, यह इल्म नहीं है कि मेरा रब मेरे साथ है, मेरा रब मुझे देख रहा है, मैं जो कर रहा हूँ मुझे देख रहा है, सुन रहा है, और इस हर एक देखने के बदले में, हर एक कमाई के बारे में मुझे एक एक रुपये का हिसाब देना है, कयामत बरहक है। ये इल्म हमने छोड़ दिया। सकरतुल जहली व सकरतु हुब्बिल आइश, पहला तो ये है कि हम अपने रब के तारुफ से अनजान हैं। दूसरा फरमाया सकरतु हुब्बिल आइश, तुम्हारे कल्ब में दुनिया की मोहब्बत आ जाएगी, तुम दुनिया में ऐश व इशरत के साथ जिंदा रहना चाहते हो, आराम की जिंदगी गुजारना चाहते हो, तीन वक्त खाकर भी शिकवा करने वाले, शिकायत करने वाले बनना चाहते हो। जब तुम में ये दो चीजें जाहिर हो जाए, फला तुजाहिदु फी सबीलिल्लाह, फिर तुम अल्लाह के रास्ते में लफ्ज़ और शैतान से लड़ने के काबिल नहीं रहते। वला तअमुरु बिल मारूफ, तुम लोगों में नसीहत करने के काबिल नहीं रहते। वला तनहौना अनिल मुनकर, लोग तुम्हारी बात सुनने के बाद तुम्हारे साथ रहने वाले गुनाहों को छोड़ेंगे नहीं। वल काइलून यौमइज़िन बिल किताब व सुन्ना, ऐसे दिनों में जो कोई किताब और सुन्नत को, सुन्नत रसूल को थाम कर रखा, अल्लाह तबारक व तआला की मैयत का रखा, उसके लिए खुशखबरी है। ऐसे जमाने में ये तक़वा हासिल करने वाले, ये अल्लाह की मारिफत रखने वाले, अपने रब को साथ रखने वाले और दुनिया की मोहब्बत को ठोकर मानने वाले, मैं तुम्हें खुशखबरी देता हूँ, कस्साबिकीन अल्अवलीन मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, मैं उन्हें खुशखबरी देता हूँ कि ऐसे आखिरी जमाने में आने के बाद भी ये चीजें रखने वालों के लिए खुशखबरी है कि वो मेरे आज अंसार और अंसार और मुहाजिरीन सहाबा के मिसल है, वो इनके बराबर है, जन्नत में भी इनके साथ ही रहेंगे। ये चीज हम में बहुत दूर गुजर चुकी दोस्त, हम बहुत जमाने पहले आ गए। इन्नकुम फी दलालिम बईद, अल्लाह ताला ने कहा तुम बहुत दूर की गुमराही में आ गए। खैर मैं बात तो ये कर रहा था, मुझे वक्त नहीं है, मैं क्या बोलूँ आप लोगों को, लोगों को देखने के बाद तो उनवान ही बदल जाता है। हमारे कुछ हालात ऐसे हैं, कोई उनवान में बनाकर नहीं आया, आप लोगों को देख, मुसलमानों को देखने के बाद सिर्फ बयान करना पड़ता है। मैं ये बोलूँ मैं कोई बात, एक जुमला भी मैं यहाँ ठहर के आयत पढ़ाऊँ, मैं ये आयत पढ़ने की मुझे नहीं थी, कोई पहले से शर्त जमा करके नहीं आया। बस आप लोग, मुसलमानों की हालत इतनी ख़तरनाक है, हर एक बस दुनिया जमा करने वाले हैं, मालदार और मालदार बनते जा रहे हैं, गरीब और गरीब तबका बनते जा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों वक्त से पहले तुम अपनी ज़कात निकालो, अभी वो वक्त नहीं आया, तुम अपने माल को पाक करो, सदका करो, तुम्हारे माल को लेने वाले मौजूद है। आज वो जमाना आएगा जब लोग ज़कात अपने निकालने की कोशिश करेंगे, अपने माल की ज़कात दोनों हाथों में लेकर फिरेंगे, मगर उनके ज़कात लेने वाला कोई नहीं रहेगा, उनके सदका लेने वाला कोई नहीं रहेगा। वो वक्त आएगा तो तुम्हारी तौबा कबूल नहीं होगी, वो वक्त आएगा कयामत का वक्त होगा, वो वक्त आएगा बलाओं का नुजूल होगा, वो वक्त आएगा रहमत के दहाने बंद हो जाएंगे, वो वक्त आएगा आसमान के दरवाजे बंद हो जाएंगे, वो वक्त जब आएगा जमीन से बरकतें खत्म हो जाएंगी। उस वक्त के आने से पहले अपने माल को हिसाब करो और ज़कात निकालो, इन गुरबा को साथ रखो, जब तक ये गरीब जमीन पर रहेगा याद रखो कयामत नहीं आएगी, याद रखो तुम कयामत नहीं आएगी। एक यतीम बच्चा, हमने तब एक वाक्य मुझे याद आ गया, सरकार दो आलम साहब ने फरमाया, सरकार मस्जिद नबी में तशरीफ फरमा है, एक शख्स आ गया, आया और अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मेरा एक लौटा बच्चा है, वो मुझे नजर नहीं आया है, कहीं गुम गया है, खो गया है, कुछ दुआ फरमाइए मेरा बच्चा मुझे मिल जाए। मस्जिद नबी में सहाबा कराम भरे हैं, जैसा हम अपने बच्चों का ख्याल करते हैं, कभी गरीब के बच्चे का हमें ख्याल नहीं आया, उसकी दिन उसका उसकी रात कैसे गुजरती है, उसका दिन कैसे गुजरता है, उसको बाप देने वाला और इसको बाप लेने वाला,
एक ही परवरदिगार है, उसको गरीब को रोजी नहीं देने वाला, तंग करने वाला, और एक मालदार को रोजी देने वाला एक ही परवरदिगार है। ये दो नहीं है, इसको न देने वाला कोई और, इसको देने वाला कोई और नहीं है, एक ही परवरदिगार है। वतुइज्जु मन तशा वतुदिल्लु मन तशा इन्नल्लाह यरज़ुकु मन यशा बिगैर हिसाब। हम किसी को देते हैं, किसी को नहीं देते। किसको नहीं दिए तो ये ना समझो कि वो अपनी किस्मत रो रहा है, हमारे मंशा से उसको नहीं मिला है। तुझे मिला है तो हमारे मंशा से मिल रहा है। हम मिल माल मिल गया हम समझ खुश हो गए, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जिसको माल मिल गया अल्लाह की मुसीबत मिली, जिसको अल्लाह तबारक व ताला अपने रहमत से दूर करना चाहता है तो उसको अल्लाह ताला माल दे देते हैं, ऐसे असबाब दे देते हैं, ऐसे चीज़ें दे देते हैं कि वह फिर पलट कर अल्लाह के पास ना आए, अल्लाह के पास ना आए। असबाब की कसरत, ये हमारे रिस्क की फरावानी हम समझ रहे हैं कल का है परसों का है, ये अल्लाह से दूर करने वाली है। आज सोने वाला कल को कुछ नहीं है, वो ये समझ कर सोता है कि कल तो ख्याल तो आता है, इंसान है, कल क्या क्या खाऊंगा। मालदार ये समझता है कल को तो मेरी प्रॉपर्टी है, कल को तो मेरा बैंक बैलेंस है, मेरे पैसे, ये नहीं कि ना रखे, रखे मगर अल्लाह के मंशा के मुताबिक रखे। एक गरीब फिर सोता है तो उसके पास कल का कोई इंतजाम नहीं है, सुबह खाया तो उसको दोपहर की कुछ खबर नहीं है, दोपहर को खाया तो उसको शाम की कोई जमानत गारंटी नहीं है। फिर उसका ये अकीदा होता है कि शाम जब आएगी तो शाम का लाने वाला परवरदिगार भी मेरे साथ रहेगा, वो मेरा रब है, मेरा राजिक है, वो पहचानता है कि मैं कहां हूं, मुझे कितना चाहिए, मेरा रब मेरी हाजत को पूरी करता है, मुझे इस पर ईमान है। अल्लाह ताला की रहमत ये होती है। तो मैं वाकया ये अर्ज कर रहा था, सहाबाए किराम जमा है, मस्जिद नबवी का माहौल है, एक आदमी आकर, एक सहाबी रसूल आकर अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह मेरा बच्चा खो गया है, जरा दुआ फरमाइए। सरकार अभी खामोश थे, दुआ करने ही वाले थे, एक सहाबी उठकर खड़े हो गए और अर्ज करने लगे, अरे या रसूलल्लाह मैं बताऊं उनका बच्चा कहाँ है, मैं जानता हूँ उनका बच्चा फला बाग में खेल रहा था बच्चों के साथ, मैं देखा हूँ। जैसे ही उस आदमी ने, उस बाप ने अपने बच्चे का पता सुना, फौरन वहां से उठ गए और फौरन भागने लगे, बच्चे की खबर तो मिल गई, पता मिल गया, फौरन भागने लगे। तो सरकार दो आलम उठ के खड़े हो गए, कहने लगे जरा उनको रोको, जरा उस आदमी को रोको, उस सहाबी को रोको, वो भाग रहे थे। सरकार उठकर आ गए, उनको रोका जाए। तो सहाबा ने उनको रोका, वो करीब आए तो कहा, या रसूलल्लाह मेरे बच्चे का पता तो मालूम हो गया है, मैं बच्चे को हासिल कर लूंगा, आप मुझे इजाजत दीजिए। तो कहा कि सरकार ने फरमाया, हाँ तुम अपने बच्चे के पास पहुंचो, जरूर अपने बच्चे का हाथ पकड़ कर ला लो, जरूर है, मैं तुम्हें रोक नहीं रहा हूं, मगर तुम जब वहां पहुंचोगे उस बाग के पास, जरा इस बात का ख्याल रखना, तुम बाग के बाहर ठहर कर अपने बच्चे को नाम लेकर पुकारना, निस्बत लेकर ना पुकारना। तुम बाग के पास जाओ तो ये ना कहो कि मेरे बेटे, आवाज ना देना, बेटे कहकर ना पुकारना। अगर तुम बेटे कहकर बाहर से पुकारोगे, हो सकता है कि उस बाग में कोई यतीम रहेगा, उसके दिल पर अगर चोट लग जाएगी तो मैं तुम्हें जमानत नहीं दे सकता कि उसका दिल की जख्म अगर गहरा हो जाए, न मालूम अल्लाह का कौन सा अजाब आ सकता है। तो अपने एहतियात करो कि अपने बेटे को बेटा कहकर ना पुकारो, नाम लेकर पुकारो, ताकि किसी गरीब, किसी यतीम के दिल को धक्का ना लगे। ये एहतमाम सरकार फरमा रहे हैं। आप मालूम है अल्लाह ताला फरमाता है, सामल यतीम फला तत्हर, अलम यजिद का यतीमन फआवा। महबूब हमने आपको यतीम पाया, आपको ठिकाना दिया। कुरान कह रहा है कि सरकार यतीम है। अरब का दस्तूर था, अरब का ये एक बड़ा अजीब दस्तूर था, उनके पास ये तरीका था कि कोई यतीम होता तो सबसे ऐबदार यतीम को समझते थे। इसका कोई सहारा नहीं है, ये बेसहारा है, ना उसका बैठने के लिए जगह देते थे, उसको खाने के लिए कोई चीज़ देते थे। ऐसे माहौल में अल्लाह के महबूब तशरीफ ला रहे हैं तो अल्लाह यतीम पैदा किया। कौन ऐसा आदमी है जो अपने सबसे महबूब तरीन शय को तकलीफ में देखना चाहे, और तकलीफ भी सबसे आला तकलीफ। तशरीफ लाए, वालिद का इंतकाल हो गया, 6 साल की उम्र गुजरी, वालिदा माजिदा का इंतकाल हो गया, 8 बरस की उम्र गुजरे, दादा का साया निकल गया, और कोई भी नहीं है।
अब कोई सहारा नहीं है। अल्लाह ये क्यों बतला रहे हैं? मारिफ हकाई में मैं नहीं जाऊंगा, अल्लाह ताला आपने खुद तरबियत करना चाहते थे, ये बात और है, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मंशा क्या था? अल्लाह ने आपको यतीम क्यों पैदा किया? अल्लाह तबार हसान फरमाते हैं, इन्नका कद खुलिक्त कमा तशा, महबूब आप तो ऐसे पैदा किए गए हैं जैसा आपके रब ने आपको आपके मंशा से पैदा किया है। तो सरकार यतीम बने तो अल्लाह ने नहीं पैदा नहीं यतीम बनाया, ये सरकार दो आलम की खुद ये मर्जी थी, ये चाहत थी कि दुनिया में मैं जाऊं तो यतीम बनकर जाऊं, कयामत तक के लिए आने वाला कोई यतीम पैदा होगा मेरी उम्मत में, उसको अपने यतीमी का, अपने गुर्बत का, अपनी मिस्कीनी का उसको सदमा होगा, तो उसके लिए ये दर्द से इबरत है, ये सबक है कि वो अपने नबी को याद करे और ये इस्तेहजार पैदा करे कि मैं ही गरीब नहीं हूं, मैं ही यतीम नहीं हूं, आज से 1400 साल पहले अल्लाह का महबूब मेरा नबी भी तो यतीम था। ये दर्द दिया है अल्लाह को, अल्लाह के रसूल को मालदारों से मोहब्बत नहीं है, अल्लाह के रसूल को गरीबों से मोहब्बत है, उनको जाकर पहुंचे, उनकी ज़रूरतों को पूरा करे। ये सिर्फ हम मदरसों के हवाले ना करें, मुझे कोई इख्तिलाफ नहीं है, अपने पड़ोस का भी कुछ ख्याल रखे। सहाबा कराम कैसे ऐसे वाकयात है, ऐसे ऐसे वाकयात है, उन्होंने अपना नहीं देखा, उन्होंने अपने बाजू घर का देखा, उन्होंने अपने पड़ोस का ख्याल किया। जहाँ तक सहाबा के जिंदगियों में हालात में बात आती है, एक सहाबी के घर एक मेहमान आकर बैठ गए, मेहमान आकर बैठ गए, उनके लिए बकरी जुबा की, उनके लिए बकरी जुबा की, वो शाम तक खाकर फारिग होकर मेहमान चले गए, उस बकरे का एक सर बाकी रह गया। अब क्या करें? उस घर में एक सहाबी है, सहाबिया है, दोनों ने मशवरा किया कि भाई क्या किया जाए, हम तो दो वक्त खा लिए हैं, अब ये तीसरे वक्त का है, क्या हम खा लें? तो दोनों ने मशवरा किया कि नहीं, बाजू हमारा पड़ोसी, उसका दिन कैसे गुजरा होगा खबर नहीं है, हो सकता है कि उनको ज़रूरत होगी। एक तश्त लिए, उसमें सर को रख दिया, ऊपर से कपड़ा डाल दिए और पड़ोस में पहुंचा दिए। पड़ोस वालों के पास जब वो बकरे का सर हाजिर हुआ तो उन्होंने गौर किया कि भाई हम तो एक वक्त खा चुके हैं, हम कल सुबह तक भूखे भूख की हालत में रात गुजार सकते हैं, न मालूम कि हमारे बाजू वाला कैसा होगा। इन्होंने उनका सोचा, फिर उन्होंने इसी तरह सारे उस महल्ले वालों ने एक ही बात सोची, सबने सर मुंतकिल होते गया। फिर ऐसा समझिए कि महल्ला गोल अतराफ था, तो वो सर घूमता हुआ फिर इस ये जो सहाबी अपने इस तरफ वालों को दिए थे, अब फिर इस तरफ वालों के जानिब से वो सर फिर इनके घर में पेश होता है। पूरा घूमने के बाद हर एक ये ख्याल कर रहा है कि बाजू वालों को जरूरत होगी, उसने सोचा कि बाजू वाले को जरूरत होगी, उसने समझा कि बाजू वाला हाजतमंद होगा। पलटते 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 फिर उनके घर के इस बाजू वाले के पास वो सर हाजिर हुआ, तो उन्होंने भी सोचा कि भाई इनके पास कुछ हाजत होंगी, तो उन्होंने उस सर को उठाकर फिर उनको दे दिया। उन्होंने देखा कि भाई कुछ पड़ोस की तरफ से कुछ मिला है, जब घर में लाकर खोल के दिया तो फिर वही सर है बकरे का जो उन्होंने अपने पड़ोस को दिया था, अपने पड़ोस को दिया था। रात गुजर गई, सुबह सब सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो आपने फरमाया, ऐ सहाबा तुम्हें मालूम है रात में एक आयत नाजिल हुई है, मैं उसका वाकिया दरियाफ्त करना चाहता हूँ, क्या तुम्हें मालूम है? वयुसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ कान बिहिम खसासा, बात अल्लाह के वो बंदे हैं जो खुद तो हाजतमंद है, ये खुद मालदार की बात नहीं है, खुद तो ज़रूरतमंद है, खुद को तो हाजत है, खुद ज़रूरतमंद रहते हुए उन्होंने अपने बाजू वालों के लिए ईसार पैदा किया, उनके लिए कुर्बानी पैदा की। वलौ कान बिहिम खसासा, वलौ कान बिहिम खसासा वयुसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ कान बिहिम खसासा वमन युशिह नफ्सिहि फऊलाइका हुमुल मुफ्लिहून। ऐ महबूब आप उनके लिए फलाह और कामयाबी की बशारत दीजिए। सहाबा देखने लगे, किसी को पता नहीं कि क्या हुआ, हर एक समझ रहा है कि मैंने बाजू वाले को दिया, मैंने बाजू वाले को दिया। तो सरकार दो आलम ने उस सहाबी को उठाया और पूछा कि बताओ तुम्हारे घर क्या हुआ। तो उन्होंने बयान किया, या रसूलल्लाह हमारे घर एक मेहमान आए थे, हमने बकरी को ज़बह किया, उस सर को लाकर रखा, हमने बाजू वाले को दिया। फिर क्या हुआ, आखिर वो सर किस पे पहुंचा? तो कहा कि या रसूलल्लाह मैं गुनहगार था, अल्लाह ताला को मेरा सदका शायद पसंद नहीं आया, सारी बकरी तो खा गए, सिर्फ सर दे रहे हो या रसूलल्लाह, फिर वो सर मुझे ही लौटा दिया गया। वो ये समझ आए मैं गुनाहगार था,
मेरे सदके को अल्लाह ताला ने शायद बकरा पूरा तो खा गए, सिर्फ सर दे रहे हो, इसलिए अल्लाह ने कबूल नहीं किया। फिर वो लौटता हुआ फिर मेरे घर ही आ गया, तो सरकार द्वार ने फरमाया ऐसा नहीं नहीं, अल्लाह ताला ने तुम्हारे सदके का कबूल किया, सारे लोग सदका भी कर गए मगर सर का वैसे ही वैसे है। अल्लाह ताला तुम्हारी तारीफ कुरान में कर रहा है, कयामत के लिए आने वाले लोग तुम्हारी तारीफ करेंगे कि एक जमाना वो भी था सहाबाए कराम का, हर एक हाजतमंद था, हर एक जरूरतमंद था, हर एक हाजतमंद रहते हुए अपने बाजू वाले का ख्याल कर रहा है। अल्लाह ताला कायनात में फख्र कर रहा है कि मेरी वो कौम भी है जिन्हें जरूरत रहते पर भी अपने गैर का ख्याल कर रहा है। अरे मैं तो खालिक आलम हूं, मैं कायनात का परवरदिगार हूं, मैं जरूरतमंद को जरूरत पूरी करता हूं, मुझे किसी शय की जरूरत नहीं। मेरे बंदे तो आज वो काम कर गए जो खुद जरूरतमंद रहते हुए दूसरों की जरूरत तो पूरा किए। ये मेरे सहाबाए किराम है, अल्लाह ताला फख्र कर रहा है तुम पर। ये बात नहीं है कि तुमने गलत किया, ये सहाबाए किराम थे, अल्लाह ताला ने वाज़ह कर दिया तुम ऐसा ईमान लाओ तो तुम्हारे लिए कामयाबी है, तुम ऐसा अमल करो तो तुम्हारे लिए कामयाबी है। हम वो जिंदगी का लाएंगे, हम तो आराम से रहते हैं, किसी का ख्याल नहीं आता। किसे ये हमारा आखिरत का सरमाया है, ज़कात नहीं दिए। मैंने आयत शरीफा पढ़ी, मुझे वक्त ही नहीं है, मैं आयत पर अभी आया ही नहीं। सर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फज़ालिकल्लज़ी यदउउल यतीम। महबूब जरा देखो तो सही उस आदमी को, क्या आपने ऐसे आदमी को देखा है वो यतीम को तकलीफ देता है? उसको जरा देखिए, यतीम को तकलीफ देता है। फज़ालिकल्लज़ी यदउउल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन। किसी गरीब के भूख का उसको ख्याल नहीं है, किसी तंगदस्त की जरूरत का उसको ख्याल नहीं है। فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ ऐसा जब नमाज पढ़ता है तो हमें उसके नमाज की कोई हाजत नहीं है, ऐसा नमाज पढ़ता है तो हम उसके नमाज को कबूल नहीं करते, जरूरत ही नहीं है। الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ مَاعُونَ कहते हैं ज़कात या सदक़े को, ये ज़कात से सदक़े से अपने लोगों को अपने गरीबों का ख्याल नहीं करता, नहीं करता। अरे महबूब आप उनको देख कर रखिए, ये अल्लाह ताला ये क्या कह रहा है कि आप जरा देखे हैं, आप जरा उसको देखे हैं, इसका क्या मतलब है? मुफस्सिर ने बतलाया है कि यहाँ मुराद अबू जहल था या वलीद बिन मुगीरा था, ये जो कुफार थे उनको बतलाया। तो आप अल्लाह ताला फरमाते हैं आप जरा उसको देखे हैं कैसा है वो, अल्लाह ताला उसकी बुराई बयान कर रहा है। ये अरबी का मुहावरा है, अरब का, किसी के बारे में कुछ कहना होता तो ऐसा कहते कि आप उनको देखे वो कैसे है, उनको कैसे है देखे उनके। तो ये लहजा बतला रहा है कि अल्लाह उनसे सख्त नाराज है, उसको जरा देखो कैसा है। तो इसका इसका एक मुहावरा ये हुआ, तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि ऐ महबूब जरा वो देखो वो कैसा बदमाश कैसा बदतमीज है, मैं उसको नहीं देखूंगा, मैं अपनी निगाह रहमत से उसको नहीं देखूंगा, आप देखिए वो कैसा है। ऐसे हालत वाले को क्या मैं अपनी नजर रहमत से देखूं, मैं हरगिज नहीं देखता। तो ये अरबी की ताबीर यहाँ ये बतला रहा है, अल्लाह के नजर से अल्लाह के रहमत से भी महरूम है। सरकार दो आलम ने फरमाया सही बुखारी में है अस्सखी करीब मिनल्लाह करीब मिनन्नास करीब मिनल जन्नाह वल बखील बईद मिनल्लाह बईद मिनन्नास बईद मिनल जन्नाह। सखी आदमी वो है जो गरीबों को अपना पास रखता है, वो अल्लाह के भी करीब है, वो लोगों के भी करीब है, वो जन्नत के भी करीब है। जो बखील होता है वो अल्लाह से भी दूर है, वो लोगों से भी दूर है, वो जन्नत से भी दूर है। अपना फैसला आप कर ले, वक्त हो रहा है, इंशाल्लाह फिर कुछ बात होगी तो मैं आइंदा जुमा रखूँगा। अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ अल्लाह जो कुछ भी कहा गया सुना गया हर दो को अमल की तौफीक अता फरमा। तूने अपने फजल व करम से ये महीना भेजा है मौला, इसके रहमतों मगफिरतों बरकतों से माला माल फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, तेरे मंशा के मुताबिक हमारे ज़कात और सदक़े को कबूल फरमा, हमें तौफीक अता फरमा कि हम तेरी तुझसे राज़ी हो जाए, तौफीक हमको दे के हम सब तुझसे राज़ी हो जाए। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम व आख़िरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह। सुन्नतें पढ़ लो।